भाई आज हमारे पास Asus का G531 गेमिंग लैपटॉप आया हुआ है और आइए मैं आपको इसमें प्रॉब्लम बताता हूँ कि इसमें प्रॉब्लम आ क्या रही है। इसमें आप जैसे कि देख सकते हैं, सुन सकते हैं, बहुत ज़्यादा फैन की आवाज़ आ रही है। देखिए मैं आपको सुनाता हूँ, ये ऐसी आवाज़ आ रही है जैसे कि कोई एक टू व्हीलर चल रहा हो, कोई गाड़ी चल रही हो, ऐसी इसमें आवाज़ आ रही है। तो इसमें सिंपल सा प्रॉब्लम है फ़ैन। ये जब फ़ैन घूम रहा है उसकी वाइब्रेशन की वजह से बहुत ज़्यादा आवाज़ आ रही है क्योंकि एक फ़ैन ख़राब हो चुका है। चलिए इसके फ़ैन रिप्लेसमेंट करते हैं और इसको ठीक करते हैं। सबसे पहले अपने लैपटॉप को पलट लेंगे, फटाफट से सारे स्क्रू खोल लेंगे। हम एक बड़ा ही प्यारा सा इलेक्ट्रिक स्क्रू ड्राइवर यूज़ करते हैं जो कि बहुत ही कन्वीनियंट है स्क्रूज़ निकालने के लिए। सारे स्क्रूज़ को अच्छे से साइड में रख लेंगे और कुछ इस तरीके से प्राई टूल की मदद से इसका बैक कवर निकाल लेंगे। ध्यान रहे इस वाले लैपटॉप में पीछे दो LED के कनेक्टर्स आते हैं जो अगर आपने खींच लिए तो टूट सकते हैं, तो आराम से इन दोनों को आप निकाल लें। अब इसका बैटरी का कनेक्टर अलग करेंगे। सबसे पहले लैपटॉप में यूजुअली हम पावर का सोर्स निकाल देते हैं, चाहे वो चार्जर हो या बैटरी हो, सबसे पहले उसको आपको निकाल देना है। उसके बाद में हीट सिंक को पूरा निकाल लेंगे। जितने भी उसके स्क्रूज हैं सारे के सारे आपको एक एक करके निकाल लेने हैं। इसकी हीट सिंक बहुत ही बड़ी आती है और एक ये ड्यूल फैन वाला गेमिंग लैपटॉप है। ये जो टेप है उसे भी निकाल लेना है। ये टेप एक्चुअली हीट को बाहर फेंकने में काम करती है, सील करती है फैन को, ताकि वो अच्छे से हीट निकाल सके। ये देखिए इसकी हीट सिंक बाहर आ चुकी है और इसकी हीट सिंक बहुत ही गंदी है। अभी करेंगे उसको बाद में साफ। फिलहाल इसके फैंस निकाल लेते हैं, सारे स्क्रूज निकाल लेते हैं। तो ये फैन का कनेक्टर धीरे धीरे मैं निकाल रहा हूँ। अब ये मैंने डिस्प्ले केबल निकाल लिया। डिस्प्ले केबल फैन के नीचे से होते हुए जा रहा है, तो आराम आराम से फैन को अलग करेंगे। अब दूसरे फैन के स्क्रूज और फिर उसका ये कनेक्टर, अब कीबोर्ड का ये कनेक्टर, स्पीकर का कनेक्टर, LED लाइट का, आपके दूसरे सारे कनेक्टर आराम आराम से निकाल लेंगे। ये हार्ड डिस्क का कनेक्टर निकल गया है और हमने हार्ड डिस्क को बाहर निकाल लिया है। ये कनेक्टर्स बहुत ही छोटे होते हैं, बहुत ही डेलिकेट होते हैं। ध्यान रहे आप इनको बहुत ही आराम आराम से करके निकालें। ये सारे इसके एंटीना निकाल लिए। अब इसकी SSD निकाल लेते हैं। इस वाले लैपटॉप में स्क्रूज बहुत सारे हैं, तो आपको ध्यान रखना है कि एक एक स्क्रू अच्छे से निकले। इसकी रैम निकाल लेते हैं। अब SSD निकालेंगे और SSD के नीचे से वाईफाई कार्ड। फटाफट से हमने की मदरबोर्ड निकाल लिया है और एक छोटा सा कनेक्टर भी। ये देखिए बहुत ही गंदा हो रखा है। A few minutes later. इसे साफ कर लिया है, एकदम चमक रहा है इसका मदरबोर्ड। अब इसको वापस से असेंबल करते हैं। पीछे से एक छोटा सा कनेक्टर और बाकी के जैसे कनेक्टर हमने निकाले थे फिर से उनको वैसे ही लगा देंगे। इस लैपटॉप पे हमें फ़ैन तो चेंज करना ही है, साथ में इनकी सर्विसिंग भी करनी है। तो हमने मदरबोर्ड पूरा अच्छे से क्लीन किया है निकाल के। दूसरे जितने भी कनेक्टर्स हैं जैसे निकाले थे एग्जैक्ट वैसे ही हमने उसको लगा दिए हैं। ये है थर्मल पैड जो कि आपकी छोटी छोटी आईसीयों पे लगते हैं। पुराने थर्मल पैड जैसे मैंने आपको दिखाए थे वो पिघल चुके थे, इसलिए हमने पूरे फ्रेश थर्मल पैड लगा दिए हैं और ये लगा दिया है हमने थर्मल पेस्ट। ये देखिए बहुत ही गंदा है ये और ये सारा थर्मल पैड पिघला हुआ है। ये देखिए हमने उसको क्लीन कर दिया है। चलिए नए फैन इंस्टॉल करते हैं। दोनों तरफ का एक एक फैन ये है। A few moments later. हमारे हीट सिंक को प्लेस करेंगे उसकी जगह पे, फटाफट से सारे स्क्रू लगा देंगे। एक भी स्क्रू बचे ना, अच्छे से पूरा हीट सिंक प्रोसेसर और ग्राफिक कार्ड पे बैठ जाए, अच्छे से टाइट कर लेंगे और दोनों तरफ के फैन फटाफट से इंस्टॉल कर लेंगे। इतना करने के बाद फैन के स्क्रूज लगा लेंगे। खाली देखिए पुराने फैन और नए फैन, पुराने फैन कितने गंदे हो रखे थे, हमने नए फैन लगा दिए हैं अब इसमें। और ये रैम इंस्टॉल करने के बाद दोनों कनेक्टर्स हम लगा लेंगे फैन के।
ये डिस्प्ले केबल जैसे हमने निकाला था बिल्कुल ठीक वैसे ही उसको अरेंज करके ट्रैक पे बिठा देंगे और फिर ये लगा देंगे एक छोटा सा वाईफाई कार्ड, उसके ऊपर आ जाएगी SSD। अच्छे से स्क्रू टाइट करके जितने भी केबल हैं उनको उनकी जगह पे जैसे थे वैसे ही रखेंगे। फाइनली हमने हार्ड डिस्क बिठा दी है, हार्ड डिस्क का कनेक्टर ठीक से लगा दिया है और अब बारी है बैटरी की। सारे स्क्रूज लग जाने के बाद टेप रह गई है। ये एक बहुत ही इम्पोर्टेंट स्टेप है। बैटरी से पहले ये टेप लगाना बहुत ज़रूरी है ताकि गर्म हवा अच्छे से बाहर निकल जाए और थोड़ी सी भी लीकेज ना हो। ये टेप हम इसलिए लगाते हैं ताकि लीकेज ना हो और एक एफिशिएंट सिस्टम हमारा बना रहे, हीट सिंक का काम अच्छे से होता रहे। फाइनली हमने बैटरी लगा दी है, बैटरी को हम इंस्टॉल कर रहे हैं। बैटरी के स्क्रूज उनकी जगह पे सही से लगा देंगे। और इसका बैक कवर हमने लगा दिया है। तो फाइनली हमारा लैपटॉप रेडी है। इसे बस अब चालू करेंगे और इसकी टेस्टिंग करेंगे। सारे स्क्रूज ठीक से लगाएंगे, टाइट करेंगे अच्छे से, एक भी स्क्रू छूटे ना और कुछ भी लूज रहे नहीं। अब इसको सीधा करते हैं और टेस्टिंग करते हैं। लाइट तो आ गई है भैया, वाओ। फाइनली 2 घंटे का समय लगा पर ये लैपटॉप एकदम मस्त हो चुका है। हमने इसके जो पुराने पार्ट्स थे, पुराने जो फैन थे वो रिप्लेस कर दिए हैं और आप अब देख सकते हैं इसमें से बिल्कुल भी आवाज़ नहीं आ रही है। ये पिन ड्रॉप साइलेंस हो चुका है, एकदम शांति। और ये इसके पुराने पार्ट्स है जो हम कस्टमर को वापस दे देंगे। ये पुराने फैन है।